नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल चॉइस पॉइंट में। दोस्तों, सीलिंग फैन किसी भी घर में इस्तेमाल होने वाला बेसिक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। गर्मियों की शुरुआत हो या फिर जाती हुई गर्मी, सीलिंग फैन का इस्तेमाल भारत में लगभग 9 महीने तो होता ही है। सीलिंग फैन हर सोशल क्लास लोगों द्वारा उपयोग किया जाता है। एसी और कूलर के कंपेयर में सीलिंग फैन कीमत में भी सस्ते होते हैं और इनका बिजली के बिल पर भी बहुत ज्यादा भार नहीं पड़ता है। यूँ तो मार्केट में बहुत सारे सीलिंग फैन की बहुत बड़ी रेंज अवेलेबल है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको बेस्ट कंपनी के सीलिंग फैंस के बारे में जानकारी देंगे और इसी के साथ आगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टॉप 5 बेस्ट हॉवेल्स सीलिंग फैन इन इंडिया 2023 और आप इन्हें डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से जाकर इजीली परचेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लिस्ट के 5th नंबर पे हॉवेल्स 1200 mm एम्ब्रोस एनर्जी सेविंग सीलिंग फैन। यह 1200 मिलीमीटर ब्लेड साइज वाला सीलिंग फैन है। इसके ब्लेड पर मेटेलिक पेंट फिनिश करी गई है जो देखने में इस पंखे को खूबसूरत बनाता है। सबसे खास बात यह है, आपको बेहद कम वोल्टेज पर भी बढ़िया परफॉर्मेंस देता है। इसमें डबल बॉल बेयरिंग मिलता है जिससे पंखा चलने पर बिल्कुल भी आवाज नहीं करता और इसका 100% कॉपर मोटर सुपीरियर एयर थ्रू की सुविधा प्रोवाइड करता है और ये स्टाइलिश और एलिगेंट डिजाइन वाला फैन है। इसमें आपको मेटेलिक पेंट फिनिश मिलता है और इस फैन में आपको इंडक्शन मोटर भी मिलता है जो एनर्जी एफिशिएंट है। आप इसका यूज होम, ऑफिस, लिविंग रूम, डाइनिंग रूम, किचन, किड्स रूम, बेडरूम, नर्सरी एंड बाथरूम में भी कर सकते हैं। इस फैन में आपको एक्सोटिक रिच लुक्स विद मॉडर्न स्टाइलिंग, ऑप्टिमम एयर डिलीवरी इवन एट लो वोल्टेज जैसे स्पेशल फीचर्स मिलते हैं। इसके फैन को एल्यूमिनियम मटेरियल से बनाया गया है और आपको इसमें 5 स्पीड सेटिंग्स मिलता है। इस फैन में आपको 390 रोटेशन पर मिनट का मोटर स्पीड एंड 215 क्यूबिक मीटर पर मिनट का एयर डिलीवरी मिलता है। अब बात करें प्राइस की, तो इस सीलिंग फैन को आप 2325 रुपीज में डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आकर आप इसे इजिली परचेस कर सकते हैं। लिस्ट के 4th नंबर पे हॉवेल्स 1200 mm एंड्रिया एनर्जी सेविंग सीलिंग फैन। इसका स्विप साइज 1200 मिलीमीटर का है और यह फैन एनर्जी सेविंग सीलिंग फैन है। इस फैन में आपको इंडक्शन मोटर मिलता है जो एनर्जी एफिशिएंट है। इसके रिब्ड ब्लेड हाई एयर डिलीवरी और एयर थ्रस्ट इंश्योर करते हैं। इसमें लंबे समय तक चलने वाली मेटेलिक फिनिश मिलता है और यह फैन डबल बॉल बेयरिंग के साथ में आता है। आप इस फैन का भी यूज लिविंग रूम, बेडरूम, डाइनिंग रूम, किचन, किड्स रूम, नर्सरी एंड ऑफिस में यूज कर सकते हैं और इसे भी एल्यूमिनियम मटेरियल से बनाया गया है। इसमें भी आपको 5 स्पीड एंड 3 ब्लेड्स मिलते हैं। इस सीलिंग फैन में आपको 350 रोटेशन पर मिनट का मोटर स्पीड एंड 225 क्यूबिक मीटर पर मिनट का एयर डिलीवरी मिलता है और यह फैन 50 वॉट्स पावर कंज्यूम करता है। यह डबल बॉल बेयरिंग के साथ में आता है और आपको इसमें 100% प्योर कॉपर वायर मिलता है। अब बात करें प्राइस की, तो इस सीलिंग फैन को आप 2788 रुपीज में डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आकर आप इसे भी इजिली परचेज कर सकते हैं। लिस्ट के 3rd नंबर पे हॉवेल्स 1200 mm निकोला एनर्जी सेविंग सीलिंग फैन। यह हॉवेल्स का निकोला 1200 मिलीमीटर सीलिंग फैन गोल्ड मिस्ट कलर एंड कॉपर से बना है। यह फैन हाई परफॉर्मेंस, कंफर्ट एंड सेफ्टी के लिए जाने जाते हैं। मजबूत एल्यूमिनियम से बना यह फैन एक ही समय में इसे ड्यूरेबल एंड पावरफुल बनाता है और यह 68 वॉट पावर कंजम्पशन का यूज करता है। इस पंखे का डिजाइन आपके घर के सजावट के साथ में पूरी तरह से मिक्स है। इसकी 280 आरपीएम की स्पीड रूम के लगभग सभी कॉर्नर तक एयर डिलीवरी प्रोवाइड करता है। यह फैन अपने डेकोरेटिव ट्रिम्स और मेटेलिक पेंट फिनिश, चमकदार एल्यूमिनियम ब्लेड के साथ में इसका डिजाइन इसे एक अच्छा फैन बनाते हैं। इसमें रिलायबल कूलिंग देने की कैपेसिटी है जो कम वोल्टेज पर भी है और आप इस सीलिंग फैन का यूज रेस्टोरेंट, ऑफिस एंड स्कूल में किया जा सकता है। यह इंडोर एंड आउटडोर दोनों प्लेस के यूज के लिए परफेक्ट है। अब इसके वारंटी की बात करें तो कंपनी आपको इस फैन का 2 इयर्स का वारंटी देता है। अब बात करें प्राइस की, तो इस सीलिंग फैन को आप 3599 रुपीज में डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आकर आप इसे भी एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। लिस्ट के 2nd नंबर पे हॉवेल्स फेस्टिवा 1200 मिलीमीटर डस्ट रेसिस्टेंस सीलिंग फैन। यह स्टाइलिश डेकोरेटिव सीलिंग फैन है जो आपके लिविंग रूम की खूबसूरती को और भी बढ़ा देता है। इसमें डस्ट रेजिस्टेंस मेटेलिक पेंट फिनिश किया गया है। इस फैन के स्टाइलिश ब्लेड्स और डेकोरेटिव रिंग्स हर किसी का ध्यान खींचते हैं एंड इसमें पावरफुल मोटर है और यह बिना आवाज के सालों साल तक तेज रफ्तार से आपको हवा देता रहता है। इस फैन में 70 वॉट की मोटर लगी हुई है और इसका पंखा 230 क्यूबिक मीटर पर मिनट पे एयर डिलीवरी आपको देता है एंड इसके स्पीड की बात करें तो इसमें आपको 400 रोटेशन पर मिनट का मोटर स्पीड मिलता है और डबल बॉल बेयरिंग भी इसमें देखने को मिलता है। हॉवेल्स का यह फेस्टिवा 1200 मिलीमीटर डस्ट रेजिस्टेंस सीलिंग फैन उन लोगों के लिए एक बढ़िया ऑप्शन है जो एक रिलायबल एंड ड्यूरेबल सीलिंग फैन को फाइंड कर रहे हैं। यह हाई क्वालिटी वाले मटेरियल से बना
है और रस्ट रेजिस्टेंट खत्म के साथ में आता है, जो इसे धूल भरे एनवायरनमेंट में यूज करने के लिए आइडियल बनाता है। यह हॉवेल्स का फेस्टिवा सीलिंग फैन बिग साइज रूम के लिए आइडियल है। कंपनी आपको इस सीलिंग फैन का भी 2 इयर्स का वारंटी देता है। अब बात करें प्राइस की, तो इस सीलिंग फैन को आप 3749 रुपीज में डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आकर आप इसे भी एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। लिस्ट के फर्स्ट नंबर पे हॉवेल्स स्टेल्थ एयर 1200 मिलीमीटर डस्ट रेजिस्टेंस सीलिंग फैन। इस फैन के ब्लेड्स पर डस्ट और मार्क रेजिस्टेंस कोटिंग की गई है, जिससे यह पंखा जल्दी गंदा नहीं होता है। इसमें आपको 18 टार्क का हाई पोल मोटर मिल रहा है, जो आपको हाई एयर डिलीवरी देता है। इतना ही नहीं, इसमें एरोडायनेमिक्स ब्लेड्स दिए हैं, जो चलने पर बिल्कुल आवाज नहीं करते हैं। इस फैन का स्विप साइज 1200 मिलीमीटर का है और यह फैन 78 वाट्स पावर कंज्यूम करता है। इस फैन में आपको 280 रोटेशन पर मिनट का मोटर स्पीड मिलता है। फैन में मेटालिक पेंट फिनिश किया गया है। आप इस फैन का यूज बेडरूम, लिविंग रूम, हॉल एंड ऑफिस में कर सकते हैं और इस फैन को भी एल्यूमिनियम मटेरियल से बनाया गया है। आपको इस फैन में 5 स्पीड एंड 3 ब्लेड्स मिलते हैं। कंपनी आपको इस सीलिंग फैन का 2 इयर्स का वारंटी देता है। अब बात करें प्राइस की, तो इस सीलिंग फैन को आप 6998 रुपीज में डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आकर आप इसे भी एक बार जरूर से जरूर चेकआउट कीजिए। तो फ्रेंड्स, ये रहे टॉप 5 बेस्ट हॉवेल्स कंपनी के सीलिंग फैन इन इंडिया 2023 और आप इनमें से किसी भी प्रोडक्ट को अपने चॉइस एंड बजट के हिसाब से डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आकर इजीली परचेस कर सकते हैं। एंड उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू सो मच।